कम्युनिकेबल डिसीज़ में दूसरी डिसीज़ जिसका नाम है whooping कफ, जिसे पर्ट्यूसिस के नाम से जानते हैं। आल्सो नोन एज 100-डे कफ। पर्ट्यूसिस को भी 100 कफ के नाम से भी जानते हैं, जो कि एक एक्यूट इन्फेक्शियस डिजीज़ होता है कास्ड बाई ए बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस, क्लिनिकली करेक्टराइज्ड बाई माइल्ड फीवर एंड इरिटेटिंग कफ ग्रेजुअली बिकमिंग paroxysmal with the characteristics whoop that means कि loud crowing inspiration often with cyanosis and vomiting। अब ये जो whooping कफ है जिसे पर्ट्यूसिस बोलते हैं या 100-डे कफ बोलते हैं, उसकी एपिडेमियोलॉजिकल डिटरमिनेंट देख लेते हैं। में एजेंट फैक्टर देखेंगे। एजेंट फैक्टर में कॉजिटिव एजेंट बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस होता है। इन्फेक्टिव मटेरियल नेजोफ्रेंजियल एंड ब्रोंकियल सिक्रेशन होता है। होस्ट फैक्टर ह्यूमन आर ओनली होस्ट होता है। एज देख लेंगे। इन्फेंट्स एंड प्री स्कूल चिल्ड्रेन बिलो द एज ऑफ 5 ईयर, ये ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। इन्फेंट्स एंड प्री स्कूल चिल्ड्रेन बिलो द एज ऑफ 5 ईयर। सेक्स फीमेल ज़्यादा अफेक्टेड होती हैं मेल के कंपेयर में। इन्वायरमेंटल फैक्टर क्या होगा whooping कफ का? विंटर एंड स्प्रिंग मंथ ड्यू टू ओवर क्राउडिंग। अब हम देख लेते हैं जो पर्ट्यूसिस होता है उसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होता है। डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से मोड ऑफ ट्रांसमिशन हो सकता है, मेनली बाई ए ड्रॉपलेट इन्फेक्शन या वोमिट से हो सकता है। इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है? 7 to 14 डेज होता है। इंक्यूबेशन पीरियड पर्ट्यूसिस का 7 to 14 डेज होता है। whooping कफ का क्लिनिकल फीचर क्या होता है? बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस produces local infection, not invasive, involve only lungs, it multiply on the surface of the epithelium of respiratory tract, इन्फ्लामेशन काज कराएगा, नेक्रोसिस ऑफ द म्यूकोसा करा देगा। 3 स्टेजेस में इसके क्लिनिकल फीचर्स को हम पढ़ते हैं। सबसे पहले होता है कैटेरल स्टेज दैट मीन्स कि ईयरली स्टेजेस में, तो लास्टिंग फॉर अबाउट 10 डेज, करेक्टराइज्ड बाई इंसीडियस onset lacrimation, sneezing and coryza, anorexia and malaise, हैकिंग नाइट कफ होगा। अब दूसरा पॉइंट पढ़ेंगे क्लिनिकल फीचर में। दूसरी स्टेज होती है जिसको बोलते हैं प्रोक्सिस्मल स्टेज। प्रोक्सिस्मल स्टेज में लास्टिंग 2 to 4 वीक्स होता है, करेक्टराइज्ड बाई ए कॉन्जिक्यूटिव कफ फॉलोड बाई डीप हाई पिच्ड इंस्पायरेशन, whoop like sound arises, vomiting, cyanosis and apnea causes। convulsant stages last for 1 to 2 वीक होता है। बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस जो काज कराता है whooping कफ, उसकी कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं? ऑकर्स इन 5 to 6% ऑफ केसेस, मोस्टली इन इन्फेंट एज्ड लेस देन 6 मंथ। ब्रोंकाइटिस इसके कॉम्प्लिकेशन होते हैं, ब्रोंकोन्यूमोनिया, ब्रोंकिएक्टेसिस, एपिस्टेक्सिस, हीमोप्टेसिस, में काज कन्वर्जन एंड। whooping कफ को कंट्रोल कैसे किया जाता है? कंट्रोल ऑफ whooping कफ, केसेस एंड कंट्रोल्स, ईयरली डायग्नोसिस, कॉन्टैक्ट्स आइसोलेशन, डिसइंफेक्ट दियर डिस्चार्ज फ्रॉम नोज एंड थ्रोट। ड्रग चॉइस क्या होगी? ड्रग चॉइस देख लेते हैं whooping कफ के लिए। इरेथ्रोमाइसिन 30 to 50 mg पर kg बॉडी वेट, 4 डिवाइडेड डोजेस फॉर 10 डेज के लिए देंगे, या एजेथ्रोमाइसिन, क्लोथ्रोमाइसिन। इसमें लिखा है कि इन्फेंट्स एंड यंग चिल्ड्रेन शुड बी कीप अवे फ्रॉम द केसेस, प्रिवेंट करने के तरीके में। प्रोफाइलेक्टिक डोज जैसे कि हम दे सकते हैं इरेथ्रोमाइसिन 10 डेज के लिए, एजिथ्रोमाइसिन। बूस्टर डोज ऑफ DPT एंड DT वैक्सीनेशन। एक्टिव इम्यूनाइजेशन करेंगे, DPT डोज देंगे 0.5 ml 3 टाइम इंट्रामस्कुलर देंगे, 1 month to 6 month। तो यहाँ पे whooping कफ जिसे 100-डे कफ के नाम से जानते हैं, जिसे पर्ट्यूसिस बोलते हैं, यहाँ पे ख़त्म हो गया है। थैंक यू।